नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राज राठौर। आप देख रहे हैं कबूतर टिप्स इन कनाडा। भाई स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज आपको जो कबूतर सुस्त हो रहे थे और दाना हजम नहीं हो रहा था और कबूतर पर फुला के बैठ रहे थे, उस कबूतर के लिए हमने कल वीडियो डाली थी। हमने आपको एक पानी बताया था, उसमें हमने दवाई नहीं ऐड किया था। ठीक है, आज आपको दवाई भी ऐड करके दिखाएंगे। वो दवाई कौन कौन सी दवाई है वो भी दिखाएंगे आपको। ठीक है, और वीडियो को आप फर्स्ट से लास्ट तक देखिए और वीडियो को एक लाइक कीजिए, वीडियो अच्छा लगा तो, और शेयर भी कीजिए। ठीक है दोस्तों, और हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी चैनल को कीजिए। ठीक है, इसमें आपको दवा बताएंगे भी वो क्या क्या लेना है। ठीक है, दो पहला सिरप पता ही आता है भाई, इसको पढ़ लीजिए आप। अमोक्सिलिन एंड पोटेशियम। ठीक है, ये आपको नरेंद्र मोदी की जो मेडिकल स्टोर है वहाँ मिल जाएगी। आप बोल लेना अमोक्सिलिन पोटेशियम क्लोनेट ओरल सिरप, ये दे देंगे। इसे आपको बनानी पड़ती है, ये पूरा पाउडर रहता है। ठीक है, इसमें आपको यहाँ तक पाउडर रहता है, इसमें फुल यहाँ तक पानी भर लेना है, गर्म पानी। ठीक है दोस्तों, एक सिरप है। इसे आप जो कबूतर बुखार में आ जाता है, इसमें लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, एक सिरप हो गया, इसको आप आधा ढक्कन देना है। ये आपको क्या करना है, आधा ढक्कन देना है। ठीक है, ये देखिए दोस्तों, बस ये सिरप इसमें डाल दी। ठीक है, एक सिरप हो गया आपके। ठीक है, आपको एक दूसरा एक सिरप आएगा जो ये पैरासीटामोल ओरल सिरप। ठीक है, पैरासीटामोल ओरल सिरप आप देख सकते हो पूरा। ठीक है, ये भी आपको आधा बुच्ची नहीं डालना है, ठीक है। जो आपके कबूतर दाना नहीं खा रहे वो दाना भी खुद उठाएंगे और अच्छे से ये भी करेंगे, दाना भी उठाएंगे अच्छे से, सुस्त नहीं बैठेंगे और खड़े हो जाएंगे कबूतर आपके। ठीक है, और एक दूसरा आता है मेट्रोजेल सिरप। ठीक है दोस्तों, ये है मेट्रोजेल सिरप, ये भी आपको आधा बुच्चन देना है मेट्रोजेल सिरप। इसको प्लाइजल सिरप बोल के भी आप ले सकते हो। ठीक है, प्लाइजल सिरप भी बोल के आप ले सकते हो। इसमें से सभी कबूतर की बीमारी हटके हो जाएगी और कबूतर आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपका कबूतर के लिए। ठीक है, जो एक अभी की टैबलेट बताऊंगा आपको, ये टैबलेट है। ठीक है, डॉक्सेल 1 DR पोर्ट, डॉक्सेल 1L DR पोर्ट। ठीक है दोस्तों, यहाँ देख लीजिए, पूरा आपको शो करेंगे, आप देख सकते हो। डॉक्सिलिन एंड लैक्टिक एसिड। ठीक है, ये पूरी कैल्शियम की टैबलेट रहती है। इसको आपको 2 टैबलेट इसमें ऐड करना है। ठीक है दोस्तों, 2 टैबलेट ऐड करना है। ठीक है, आपको ये टैबलेट जल्दी से दवा में नहीं घुलेगी, आपको अच्छे से घोलना है। आपको टैबलेट खोल के दिखाता हूँ, उसमें से ऐसी टैबलेट आएगी। ठीक है दोस्तों, ये टैबलेट आएगी आपको, इसे आपको ऐसा खोल के अंदर डाल देना है। ठीक है, ऐसी आएगी टैबलेट, आपको अच्छे से घोलना है भाई और टैबलेट को, और एक दूसरी टैबलेट डालेंगे। ठीक है, आपको पानी 2 से 3 लीटर लेना है पानी। ठीक है, 2 से 3 लीटर पानी लेना है आपको। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है भाई इसका, हम खुद यूज़ कर रहे हैं, आपके सामने देख सकते हैं। हमारे कबूतर बहुत ही सुस्त पड़ रहे थे और हमने ये आजमाया और नुस्खा है। ठीक है, और एक लास्ट में आती है भैया ये एल्जाइम सिरप, ये फंगल डिसीज एंड पेप्सिन सिरप, जो कबूतर की
जो हजमा ख़राब होता है, जो पेट ख़राब होता है, उस पेट के लिए ये अच्छे से दाने को हजम करने की मदद करेगी। और कबूतर अच्छे से दाना भी, जो कबूतर का पोटा ख़राब होगा वो कबूतर दाना नहीं उठाएगा। ठीक है दोस्तों, जब दाना नहीं उठाएगा, जो कबूतर के पोटा अच्छा होगा तो वो खुद दाना उठाएगा और तंदुरुस्त भी रहेगा। ठीक है, ये भी 77 रुपीज़ की मिलती है। आपको 200 से 250 रुपये में ये सब सामान मिल जाएगा। ठीक है, जो परिंदे की जान बचाने के लिए 200 भी कम होते भैया। ठीक है, ये आपको 3 ढक्कन डालनी है, 3 ढक्कन पूरी सी डालनी है। ठीक है, ये देख ले, आपके सामने डालते हैं हम। ये ज़्यादा होगा, एक ज़्यादा भी चलेगा, इसका क्या साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये आधी बिचन डालेंगे क्योंकि पहले ज़्यादा पड़ गया था। ठीक है, ये हो गई हमारी दवाई पूरी। ठीक है, इससे आपको कबूतर की बहुत ही मजबूत मिलेगी, कबूतर सुस्त नहीं बैठेंगे, वो दाने खुद उठाएंगे। ठीक है, जो कबूतर हरी बीट भी करता है, जो पतली बीट भी करता है, सब कबूतर फिट होएंगे। आपको रेगुलर 2 से 3 दिन देना है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, आपको पहले हम ये दवाई पूरा घोल के दिखाएंगे। इसका कलर बाद में पूरा रेड कलर हो जाएगा, आप देख सकते हो भी। ठीक है, अभी तो इसका कलर रेड नहीं होगा। ठीक है, 2-3 घंटे के बाद इसका कलर रेड बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, इससे आप कबूतर को, जो कबूतर दाना खुद नहीं उठा रहे, आपको दाना नहीं डालना है, उसे भूखा रहना है। आपको इस सीरीज से उनको 10 ml पानी दे सकते हैं, ज़बरदस्ती दाना नहीं उठे देंगे आप। ठीक है, 10 से ml उसको पानी दे के छोड़ दीजिए, खुद 2 दिन में वो खुद ही दाना उठाएगा दोस्तों। ठीक है, ये पूरी जानकारी हमारे जो वेटनरी दुकान वाले हैं, मेरे दोस्त, उन्हें बताई थी मुझे। बहुत ही आजमाया नुस्खा है। ठीक है, बहुत ही, आपको कौन सी भी कबूतर की बीमारी होती, ये आपको यूज़ करना है। ठीक है, बहुत ही अच्छी रिजल्टेड है भाई ये दवाई, और आपको खुद महसूस होगा इस दवाई की रिजल्ट क्या है। ठीक है, इसकी टैबलेट की थोड़ी दिक्कत है। पहले आपको क्या करना है, टैबलेट पहले 2 से 3 घंटे पहले आपको पानी में भिगा देना है फिर। ठीक है, ये थोड़ी महसूस करेगी। ठीक है दोस्तों, आपको जो कबूतर में बीमारी है, सब कबूतर की बीमारी निकल जाएगी। जो कबूतर वायरस में आता है भी, ये आपको यूज़ करना है। ठीक है, ये नुस्खा आपको यूज़ करना है। ठीक है, और हमारे चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा तो लाइक कीजिए, आपके कमेंट में कमेंट कीजिए, क्योंकि आपको पता है हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो और लाते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, पहले आप कबूतर को बचाएंगे, बाद में अच्छे कबूतर की पहचान वो सब आपको बताएंगे वीडियो। ठीक है, इसको घोल लेना है। ठीक है दोस्तों, आपका पानी बच जाता है, पानी को भी आप शाम को भी यूज़ कराएं। ठीक है, पूरा सुबह शाम यूज़ कराएं, बाद में पानी को आप फेंक सकते हो पानी, और नेक्स्ट दिन आपको दवाई डालकर आपको यूज़ करना है। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो आपकी कैसी लगी भाई ज़रूर कमेंट कीजिए, और हमारे चैनल पर पहली बार आते हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिए। ठीक है, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। ठीक है, खुद हमारे कबूतर दाने कैसे उठा रहे हैं आपको थोड़ा दिखाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये देखिए। ठीक है, ये अपने कबूतर है। ठीक है, ये भी कल आपको दिखाया था, थोड़ा सुस्त पड़ रहा था, देखिए आज कैसा तंदुरुस्त है। ये देखिए पूरा कबूतर अपने। ठीक है, ये अपने कबूतर खुद दाने मार रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही सुस्त पड़ा था कबूतर, ये सभी कबूतर सुस्त पड़े थे। आपको मैंने कल में वीडियो में एक ये फ़ोटो डाला था, ये जो एक कबूतर है, ठीक है, हरा चिन्ना कबूतर, वो देख से पूरा सुस्त पड़ा था, उसका एक फ़ोटो भी आपको शेयर करेंगे। ठीक है दोस्तों, बहुत ही सुस्त पड़ा था, वो फूल के बैठा था। ठीक है, वो वीडियो ज़रूर कैसी लगी कमेंट कीजिए और अपने राय दीजिए। ठीक है दोस्तों, अब वीडियो को यहाँ एंड करेंगे और दूसरे वीडियो के साथ बने रहेंगे।